नमस्कार दोस्तों। आज आपके लिए लेकर आए हैं एक नई देसी पारिवारिक संबंधों से जुड़ी कहानी। इस कहानी से हमें कुछ ना कुछ अच्छा जरूर सीखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। फिर मैंने उसके रुखसार चूमे और नरम हवाओं के लतीफ झोंके यकायक बुलंद होके सदा गीत गाने लगे। फिर मैंने उसके होंठ चूमे और लाखों मंदिरों, मस्जिदों और कलीसाओं में दुआओं का शोर बुलंद हुआ और ज़मीन के फूल और आसमान के तारे और हवाओं में उड़ने वाले बादल सब मिलके नाचने लगे। फिर मैंने उसकी ठोड़ी को चूमा और फिर उसकी गर्दन के पेचो खम को, और कंबल खिलते खिलते सिमटते गए कलियों की तरह, और गीत बुलंद हो के मध्यम होते गए और नाच धीमा पड़ता पड़ता रुक गया। अब वही मेंढक की आवाज़ थी, वही झील के नरम नरम बोसे, और कोई छाती से लगा सिसकिया ले रहा था। मैंने आहिस्ता से कश्ती खोली। वो कश्ती में बैठ गई। मैंने चप्पू अपने हाथ में ले लिया और कश्ती को खेकर झील के मरकज में ले गया। यहाँ कश्ती आप ही आप खड़ी हो गई, ना इधर बहती थी ना उधर। मैंने चप्पू उठाकर कश्ती में रख लिया। उसने पोटली खोली, उसमें से जरवालो निकालकर मुझे दिए। खुद भी खाने लगी। जरवालो खुशक थे और खट्टे मीठे। वो बोली, ये पिछली बार के हैं। मैं जरवालो खाता रहा और उसकी तरफ देखता रहा। वो आहिस्ता से बोली, पिछली बहार में तुम ना थे, पिछली बहार में मैं ना था। और जरवालों के पेड़ फूलों से भर गए थे और जरा सी शाख हिलाने पर फूल टूटकर सतह ज़मीन पर मोतियों की तरह बिखर जाते थे। पिछली बहार में मैं ना था। और जरवालों के पेड़ फलों से लदे फंदे थे। सब्ज सब्ज जरवालो, सख्त खट्टे जरवालो जो नमक मिर्च लगा के खाए जाते थे, और जबान सीसी करती थी और नाक बहने लगती थी, और फिर भी खट्टे जरवालो खाए जाते थे। पिछली बहार में मैं ना था। और ये सब्ज सब्ज जरवालो पक्के पीले और सुनहरे और सुर्ख होते गए, और डाल डाल में मुसर्रत के सुर्ख शगुफे झूम रहे थे, और मुसर्रत भरी आँखें, चमकती हुई मासूम आँखें उन्हें झूमता हुआ देखकर रक्स सा करने लगती। पिछली बहार में मैं ना था, और सुर्ख सुर्ख जरवालो खूबसूरत हाथों ने इकट्ठे कर लिए। खूबसूरत लबों ने उनका ताज़ा रस चूसा। उन्हें घर की छत पर ले जाकर सूखने के लिए रख दिया। जब ये जरवालो सूख जाएंगे, जब एक बहार गुजर जाएगी और दूसरी बहार आने को होगी, तो मैं आऊँगा और उनकी लज्जत से लुत्फ़ अंदोज हो सकूँगा। जरवालो खा के हमने खुश्क थूबानियाँ खाईं। खूबानी पहले तो बहुत मीठी मालूम ना होती, मगर जब दहन के लुआब में घुल जाती तो शहदोशकर का मज़ा देने लगती। नर्म नर्म बहुत मीठी हैं ये, मैंने कहा। उसने एक गुठली को दांतों से तोड़ा और ढूबानी का बीज निकाल के मुझे दिया। खाओ। बीज बादाम की तरह मीठा था। ऐसी थूबानियाँ मैंने कभी नहीं खाईं, उसने कहा। ये हमारे आंगन का पेड़ है। हमारे यहाँ थूबानी का एक ही पेड़ है, मगर इतनी बड़ी और सुर्ख और मीठी थूबानियाँ होती हैं उसकी कि मैं क्या कहूँ। जब थूबानियाँ पक जाती हैं तो मेरी सारी सहेलियाँ इकट्ठी हो जाती हैं और ढूबानियाँ खिलाने को कहती हैं। पिछली बिहार में, और मैंने सोचा, पिछली बिहार में मैं ना था, मगर धूबानी का पेड़ आंगन में इसी तरह खड़ा था। पिछली बिहार में वो नाजुक नाजुक पत्तों से भर गया था। फिर उनमें कच्ची थूबानियों के सब्ज और नोकीले फल लगे थे। अभी इन रुबानियों में गुठली पैदा ना हुई थी, और ये कच्चे खट्टे फल दोपहर के खाने के साथ चटनी का काम देते थे। पिछली बहार में मैं ना था, और फिर इन रुबानियों में गुठलियाँ पैदा हो गई थीं, और थूबानियों का रंग हल्का सुनहरा होने लगा था, और गुठलियों के अंदर नरम नरम बीज अपने जायके में सब्ज बादामों को भी मात करते थे। पिछली बहार में मैं ना था। और ये सुर्ख सुर्ख थूबानियाँ जो अपनी रंगत में कश्मीरी दोशीजाओं की तरह सबीह थीं, और ऐसी ही रसदार सब्ज सब्ज पत्तों के झूमरों से झांकती नजर आती थीं।
फिर अल्हड़ लड़कियां आंगन में नाचने लगतीं और छोटा भाई दरख्त के ऊपर चढ़ गया और धूबानियां तोड़ तोड़ कर अपनी बहन की सहेलियों के लिए फेंकता गया। कितनी मीठी थीं वो पिछली बहार की रस भरी थूबानियां। जब मैं ना था, खूबानियां खा के उसने मकई का भुट्टा निकाला। ऐसी सौंधी सौंधी खुशबू थी। सुनहरा सेंका हुआ भुट्टा और करकरे दाने साफ शफाफ मोतियों की सी जिला लिए हुए और जायके में बेहद शीरीं। वो बोली, ये मिस्री मकई के भुट्टे हैं, बेहद मीठे। मैंने भुट्टा खाते हुए कहा। वो बोली, पिछली फसल के रखे थे, घड़ों में छिपा के। अम्मा की आंख से ओझल मैंने भुट्टा एक जगह से खाया। दानों की चंद तारे रहने दें, फिर उसने उसी जगह से खाया और दानों की चंद तारे मेरे लिए रहने दें, जिन्हें मैं खाने लगा। और इस तरह हम दोनों एक ही भुट्टे से खाते गए और मैंने सोचा, ये मिस्री मकई के भुट्टे कितने मीठे हैं। ये पिछली फसल के भुट्टे। जब तू थी लेकिन मैं ना था। जब तेरे बाप ने हल चलाया था खेतों में, गोड़ी की थी, बीज बोए थे, बादलों ने पानी दिया था, जमीन ने सब्ज सब्ज रंग के छोटे छोटे पौधे उगाए थे, जिनमें तूने निलाई की थी। फिर पौधे बड़े हो गए थे और उनके सरों पर सरियां निकल आई थीं और हवा में झूमने लगी थीं और तू मकई के पौधों पर हरे हरे भुट्टे देखने जाती थी। जब मैं ना था, लेकिन भुट्टों के अंदर दाने पैदा हो रहे थे, दूध भरे दाने, जिनकी नाजुक जिल्द के ऊपर अगर जरा सा भी नाखून लगा जाए तो दूध बाहर निकल आता है। ऐसे नर्मो नाजुक भुट्टे इस धरती ने उगाए थे और मैं ना था। और फिर ये भुट्टे जवान और तवाना हो गए और उनका रस पुख्ता हो गया, पुख्ता और सख्त। अब नाखून लगाने से कुछ ना होता था, अपने नाखून ही के टूटने का एहतिमाल था। भुट्टों की मूछें जो पहले पीली थीं, अब सुनहरी और आखिर में स्याही माइल होती गई। मकई के भुट्टों का रंग जमीन की तरह भूरा होता गया। मैं जब भी ना आया था और फिर खेतों में खलियान लगे और खलियानों में बैल चले और भुट्टों से दाने अलग हो गए और तूने अपनी सहेलियों के साथ मोहब्बत के गीत गाए और थोड़े से भुट्टे छुपा के और सेंक के अलग रख दिए। जब मैं ना था, धरती थी, तख्लीक थी, मोहब्बत के गीत थे, आग पर सेंके हुए भुट्टे थे। लेकिन मैं ना था। मैंने मुसर्रत से उसकी तरफ देखा और कहा, आज पूरे चांद की रात को जैसे हर बात पूरी हो गई है। कल तक पूरी ना थी, आज पूरी है। उसने भुट्टा मेरे मुंह से लगा दिया। उसके होंठों का गर्म गर्म लम्स अभी तक इस भुट्टे पर था। मैंने कहा, मैं तुम्हें चूम लूं, वो बोली। हश, कश्ती डूब जाएगी। तो फिर क्या करें, मैंने पूछा। वो बोली, डूब जाने दो, वो पूरे चांद की रात मुझे अब तक नहीं भूलती। मेरी उम्र 70 बरस के करीब है, लेकिन वो पूरे चांद की रात मेरे जहन में इस तरह चमक रही है जैसे अभी वो कल आई थी। ऐसी पाकीज़ा मोहब्बत मैंने आज तक नहीं की होगी, उसने भी नहीं की होगी। वो जादू, वो कुछ और था, जिसने पूरे चांद की रात को हम दोनों को एक दूसरे से यूं मिला दिया कि वो फिर घर नहीं गई।